नमस्कार दोस्तों, आज हम अपनी श्रृंखला में दूसरा नाम ऐड करने जा रहे हैं हीपरसल्फ। आज आपसे मैं हीपरसल्फ के बारे में डिस्कस करूंगी। जैसा कि आप जानते हैं, ये मौसम बदलता मौसम है और इसमें हमें काफ़ी हद तक एहतियात बरतना चाहिए। तो मैं डॉक्टर अंजना गुप्ता आस्था हेल्थ केयर सेंटर से दूसरी श्रृंखला लेकर आ रही हूँ कफ के लिए। हीपरसल्फ में बच्चा बहुत ही ज़्यादा झगड़ालू होता है, इरिटेबल होता है और उसको किसी काम में मन नहीं लगता है, एकांत में बैठा रहता है। आप कैसे पहचानेंगे कि उसको जो कफ की समस्या है वो हीपरसल्फ से ठीक हो सकती है? तो आप उसको देखिए, वो बिल्कुल एकांत में बैठा रहेगा। उसकी जो पेन की समस्या है वो कॉन्स्टेंटली बनी रहती है। कभी उसे कहेगा कि कहीं पेन हो रहा है, कभी दूसरी तरफ पेन हो रहा है और गले में जो है फिश बोन की तरह एक सेंसेशन होता है उसे कि फिश बोन जैसे अटकी हुई है अंदर, गले में निकल नहीं रही है। और उसके जो सारे कैरेक्टर हैं वो सप्रेशन से आते हैं। सप्रेशन किसका होगा? इरेप्शंस सप्रेस हो जाएंगे। इरेप्शंस होते हैं पस्ट्यूल टाइप के, इरेप्शंस होते हैं स्किन में रैशेस, रेड कलर के रैशेस हो जाते हैं, रेड पिन पॉइंट रैशेस होते हैं उसके। ये इरेप्शंस आ गए उसके शरीर में पहले, और उसके बाद उसे खांसी की समस्या हुई और कफ ऐसा लग रहा है जैसे फिश बोन अटकी हुई है गले में और बहुत दर्द दे रहे हैं। गला एकदम स्क्रैचिंग टाइप सेंसेशन गले में है, बहुत खराश है उसे और बहुत परेशान है, बहुत जल्दी में रहता है। मैंने पहले भी आपको एक मेडिसिन बताई थी, मॉस्कस के बारे में डिस्कस किया था, उसमें भी वो बहुत जल्दी में रहता है बच्चा, और इसमें भी हीपरसल्फ में बहुत जल्दी में रहता है। जल्दी जल्दी खाना खाएगा, जल्दी जल्दी पानी पिएगा, सारे काम जल्दी करेगा वो, लेकिन उसका मन किसी चीज़ में नहीं लगता है। पढ़ने आप बोलोगे तो वो स्लोली करता है, उसमें उसका मन नहीं लगता किसी भी कार्य में। और उसके जो हेयर हैं बहुत लाइट होते हैं और मसल्स जो हैं बहुत हल्के होते हैं मसल्स, और लाइट हेयर ग्रोथ उनमें कम होती है हेयर में। और उसके जो पेन है, जहाँ भी वो पेन है उसमें आराम नहीं मिलता, उसे कैसे भी आराम नहीं मिलता है। तो हम उसे हीपरसल्फ की डोज दे सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।